हेलो दोस्तों, तो आज की वीडियो के अंदर हम एक पीसी बिल्ड करने वाले हैं जो कि होने वाला है 36,500 रुपये का। तो मैं जा रहा हूँ यहाँ पे हमारे नियर गंगानगर, तो वहाँ पे जाके मैं अपना जो पीसी है वो बिल्ड करूँगा। मैंने उनसे पहले ऑनलाइन व्हाट्सएप पे बात कर ली है, तो वहाँ पे हमने प्राइस भी मैंने उनसे थोड़ा कम करवा लिया है। तो चलिए जाते हैं। तो इस पीसी के जो हमने पार्ट्स यूज़ किए हैं तो वो आपको यहाँ पे स्क्रीन पे दिख रहे होंगे। ये सारे पार्ट्स मैंने यूज़ किए हैं। 5600G का मैंने यूज़ किया है जो कि एक एपीयू है, बहुत अच्छा एपीयू है। आगे जाके आप एक ग्राफिक कार्ड भी इसके अंदर ऐड कर सकते हैं, मैं वही करने वाला हूँ। और इसकी जो प्राइस है वो भी आप देख सकते हैं, कुछ इस प्रकार की प्राइस है। मुझे यह ऑनलाइन जो अमेज़ोन से थी वो प्राइस ज़्यादा थी, और मैंने इसे अपना मोडेक्स कंप्यूटर से भी चेक किया था, तो वहाँ पे भी मेरे को प्राइस ज़्यादा लगी। और वहाँ पे वो 2,000 रुपये शिपिंग चार्जेस भी लेते हैं, तो इसलिए मैंने वहाँ पे 3,000 रुपये बचा लिए हैं। और ये पीसी मैंने 36,500 रुपये के अंदर पूरा बिल्ड कर लिया है।
तो गाइस फाइनली जो हमारा बिल्ड है वो एकदम रेडी हो चुका है। मैंने इसके अंदर विंडो वगैरह सब डाल लिया है और उसमें मेरे को कोई प्रॉब्लम नहीं आई। और इसके अंदर जो मैंने एसएमपीएस की वायरिंग है वो सारी इसके अंदर मैंने कर दी है और देखने में काफ़ी अच्छा लग रहा है। देखिए ये आनटेक की तरफ से NX292 कैबिनेट है, तो बहुत ही अच्छा कैबिनेट है। इसकी जो प्राइस है वो तो आपको पता लगी गई होगी। और इसके अंदर आप देख सकते हैं इसकी जो भी जितनी वायरिंग है वो मैंने यहाँ पे कर दी है। और इसमें हमें यह टेम्पर्ड ग्लास देखने को मिलता है। और इसके अंदर आप देख सकते हैं बहुत आसान है, आराम से आप इसकी वायरिंग कर सकते हैं। इस पर भी आप एक वीडियो आप यूट्यूब पे चेकआउट कर सकते हैं, तो बहुत आसान है। और इसके बाद जो इसके अंदर मैंने विंडो डाली है, तो विंडो डालनी बहुत आसान है। आपको पहले इसके अंदर प्रायोरिटी सेट करनी पड़ती थी, बट ऐसा कुछ नहीं। अब आप डायरेक्ट पेन ड्राइव डाल के, बूटेबल पेन ड्राइव डाल के और इसके अंदर विंडो इंस्टॉल कर सकते हो। अगर आपके पास बूटेबल पेन ड्राइव नहीं है तो आप कहीं जाकर आपके नियर बाई शॉप से भी आप विंडो डलवा सकते हो, विंडो 10, और उसके बाद आप इसे आराम से यूज़ कर सकते हो। इसके अंदर आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। और इसके अंदर जो हमें परफॉर्मेंस देखने को मिलती है वो काफ़ी अच्छी है। इसके आपको मैं यहाँ पे स्पेक्स भी आपको मैं दिखा देता हूँ। ये देखिए इसका मैं टास्क मैनेजर खोल के आपको दिखा देता हूँ। जो ये इसके अंदर CPU लगा हुआ है, देखिए 5600G ये रहा। और उसके बाद मेमोरी 16GB लगी हुई है 32 मेगाहर्ट्ज़ पर। यह यहाँ पे क्लॉक्ड है, ये देख सकते हैं। यह पहले 2666 मेगाहर्ट्ज़ पे यहाँ पे चल रही थी, जो कि बाय डिफ़ॉल्ट आती है। आपको बायोस के अंदर जाके एक सिस्टम होता है, उसके अंदर आपको XML के नाम से होता है शायद से कुछ, उसको आपको ऑन करना पड़ता है। उसके बाद ही आपकी यह जो 3200 मेगाहर्ट्ज़ पे रन होती है। और हार्ड डिस्क भी आप देख सकते हैं SN570 500GB की। और वाईफाई इसके अंदर इनबिल्ड आता है, जो कि मैंने यहाँ पे अपने मोबाइल के साथ कनेक्ट कर रखा है। डुअल बैंड वाईफाई है 5 गीगाहर्ट्ज़ का, और इसके अंदर भी हमें काफ़ी अच्छी स्पीड देखने को मिलती है। और GPU तो इसका जो इनबिल्ड है वेगा 7 वही है, AMD का रेड्रॉन ग्राफिक है। ये भी काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस दे देता है। आप इसके अंदर मिड लेवल गेमिंग आराम से कर सकते हो 60 FPS पर। जो आपकी पुरानी गेम है वो आपको आराम से खिलवा देगा। जो नई है AAA टाइटल, वो आपको उसमें आपको 1080 पे 40-50 फ्रेम ही मिलेंगे, बट वो भी प्लेबल है, आप आराम से इसके अंदर प्ले कर सकते हो। तो अभी मैं इस पर आपको वीडियो एडिटिंग करके दिखा देता हूँ। तो आप देख सकते हैं ये जो एक फ़ाइल है ये 2.21 GB की फ़ाइल है। तो इसको मैं यहाँ पे इंपोर्ट कर देता हूँ। यह है फुल HD फाइल है एक। तो इसकी मैं आपको डिटेल भी आपको मैं दिखा देता हूँ यहाँ पे प्रॉपर्टी के अंदर। तो आप देख सकते हैं यह 1080p 30 FPS की वीडियो है। तो इसको मैंने यहाँ पे अपने जो मोबाइल है पोको X3 Pro उससे यहाँ पे शूट किया है। तो इसको मैं यहाँ पे देखो यहाँ पे मैंने डाल दिया है। और इसका जो आपको प्लेबल है वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए आराम से इसको बहुत ही अच्छे तरीके से रेंडर कर रहा है, कोई लैग देखने को नहीं मिल रहा है हमें फुल HD वीडियो के अंदर। और इसके अंदर कुछ आप अगर इफ़ेक्ट डालेंगे तो भी आपको कोई लैग देखने को नहीं मिलेगा। इफ़ेक्ट भी मैंने डाल के देखे थे पहले। और कट आराम से इसके अंदर आप लगा सकते हो। और यहाँ पे मैं आपको प्ले भी करके दिखाता हूँ। ये देखिए यहाँ पे बिल्कुल फुल पे है, कोई इसके अंदर मैंने यहाँ पे 1/2 या 1/4 पे नहीं है, फुल HD वीडियो ही है, प्ले कर रहा है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मैं प्ले करके दिखाता हूँ। तो देखिए आराम से ये प्ले कर रहा है, इसके अंदर हमें कोई प्रॉब्लम नहीं आ रही है। देखिए कोई लैग देखने को नहीं मिल रहा है, कोई इसके अंदर कोई वीडियो एडिटिंग के अंदर आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। और फोटोशॉप वगैरह वो तो सब आराम से इसके अंदर चले जाएंगे, बट वीडियो एडिटिंग भी आप फुल HD आराम से कर सकते हो।